हेलो दोस्तों, तो देखिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे जेडेक्स सिरप, जिसके अंदर कॉम्पोजिशन पाया जाता है डेक्स्ट्रोमिथार्पन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरोफेनारामिन मिलेट सिरप होता है। दोस्तों, अगर इसका इस्तेमाल की बात करें कि इसको यूज़ कब किया जाता है, पेशेंट को क्या होता है, तब देते हैं। तो देखिए दोस्तों, जब पेशेंट को सूखी खांसी होता है और लगातार खांसी होती रहती है, तो उस टाइम जेडेक्स सिरप पेशेंट को दिया जाता है, जो डॉक्टर रेड्डी कंपनी बनाती है। ठीक है, इसका दाम 197 रुपया होता है और ये काफ़ी ब्रांडेड कंपनी बनाती है इसे, और ये काफ़ी बढ़िया सिरप है। तो जिस भी पेशेंट को सूखी खांसी है उसको जेडेक्स सिरप दिया जाता है 5 ml करके दिन में 2 बार। ठीक है, और अगर कंडीशन ज़्यादा ख़राब हो तो तीन तीन बार भी दिया जा सकता है, सुबह दोपहर शाम को 5 ml करके। ठीक है दोस्तों।